औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शेख अहमद, आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सिटी ऑटोस। आज जो हमारे पास गाड़ी आई है वो है सुजुकी लियाना। उसके अंदर इशू ये आ रहा है कि गाड़ी अचानक चलते चलते बंद हो गई थी। तो अभी मैं कस्टमर के घर से गाड़ी को ले आया हूँ। तो हम लोग देखते हैं कि गाड़ी के अंदर क्या इशू आ रहा है। तो आइए चलते हैं, हम सबसे पहले इसको अच्छी तरीके से डायग्नोस करेंगे कि इसके अंदर क्या इशू आ रहा है, फिर उसके बाद हम काम को स्टार्ट करेंगे। तो आइए चलते हैं हम लोग अपने काम की तरफ और काम का स्टार्ट लेते हैं। तो दोस्तों ये आ गए हम अपनी गाड़ी के पास, ठीक है। अब हम इस गाड़ी को डायग्नोस करते हैं कि इसके अंदर एक्चुअली मसला हुआ क्या है, ठीक है। स्टार्ट करो। गाड़ी को हमने दोस्तों स्टार्ट कर लिया है। गाड़ी की स्टार्टिंग भी कुछ अच्छी नहीं हुई है और गाड़ी बुरी तरीके से मिसिंग कर रही है। तो चलिए हम देखते हैं, सबसे पहले इसके प्लग कॉइल से देखते हैं कि मिसिंग इसकी कहाँ से आ रही है। दोस्तों अभी हम इसकी कॉइल बाहर निकाल रहे हैं, इसके बाद इसके स्पार्क प्लग खोलेंगे, ठीक है। स्पार्क प्लग की कंडीशन देखते हैं क्या है। कॉइलों की भी कंडीशन कुछ अच्छी नहीं है, सब देख रहे हैं आप। टेप शेप लगा हुआ है इसके ऊपर, ठीक है। अब इसके प्लग खोलते हैं। तो ये हमने इसके प्लग खोल लिए हैं। इसकी मैं आप लोगों को कंडीशन दिखाऊं, हो सकता है आप लोगों कैमरे में नज़र आ जाए। ये आप लोग देख सकते हैं इसके अंदर, ये हाथ के ऊपर मेरे जो पानी आया हुआ, थोड़ा क्लियर करें, नज़र आ रहा है कुछ, ये देख लेंगे पानी आ रहा है इन प्लगों के अंदर, ठीक है। अब हम इन प्लगों को दोबारा लगाएंगे और इसका रेडिएटर केप को खोलेंगे। रेडिएटर केप को खोल कर इसका पानी जो वाटर लेवल है वो पूरा करके सल्फ मारेंगे। तो देखते हैं ये पानी हमारी गाड़ी उछाल रही है या नहीं उछाल रही है, किस वजह से गिस्किट जल रही है। दोस्तों अभी हमने इसके स्पार्क प्लग लगा दिए और अब इसका रेडिएटर केप हम लोग खोल लें। प्रेशर बना हुआ है, पानी अब हम गाड़ी को मारेंगे सल्फ मार के देखते हैं कि इसका पानी उछलता है या क्या कंडीशन है। सल्फ मारो बस। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि इसकी गैसकेट बिल्कुल सारा ही पानी इसने बाहर निकाल दिया, तो इस वजह से इसकी गैसकेट जल चुकी है। अब हम हेड को खोलेंगे, जो भी कंडीशन निकलती है आप लोगों को भी दिखाएंगे। गैसकेट क्यों जली है उस बारे में भी हम आपको बताएंगे इंशाल्लाह। काम को स्टार्ट करते हैं। और तो दोस्तों ये तकरीबन खुल चुका है इसका। अब आगे की टाइमिंग वगैरह खोलेंगे। और ये इसका सेंसर लगा हुआ है, कैम सेंसर। इस कैम सेंसर को भी हम जो है खोल के अलग बाहर निकाल लेंगे ताकि ये डैमेज ना हो। तो दोस्तों अभी हम लोगों ने इसका डेफिनेट वगैरह खोला है। तो अभी कंडीशन ये तो हमारे सामने थी ही नहीं, हम लोगों ने अभी चेक करी है। ये आप लोग देख सकते हैं इसका ऑयल पानी भी है ना मिक्स हुआ हुआ है। तो इसका ऑयल भी हमें चेंज करना पड़ेगा और अच्छी तरीके से इसको हेड का फेस वगैरह हर चीज़ हमें अच्छी तरीके से इसकी चेक करनी है। चलो दोस्तों हमने इसके हेड को भी खोल लिया है और इसकी गैसकेट को भी निकाल लिया है, ठीक है। तो बस ये मुझे छोटे मोटे पॉइंट इसके नज़र आ रहे हैं। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ से थोड़ा बहुत ब्लॉक
हल्का फुल्का गला हुआ है, इतना ज़्यादा नहीं है। तो बाकी मैं आप लोगों को पूरी दीवारें इसकी चेक करा देता हूँ। थोड़ा बहुत यहाँ से भी गला हुआ है, ये आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और अभी हम इसकी सफाई करेंगे। है तो एक्चुअल गैस्केट का ही मसला, और यहाँ से भी ये थोड़ा सा ब्लॉक, ये ग्लास की साइड हल्की फुल्की कटी हुई है। तो इतना ज़्यादा इसके अंदर फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि एस्टीमेट बहुत ज़्यादा ही ऊपर चले जाएगा। गाड़ी हमारे पास गैस्केट के काम के लिए आई है, इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं इसकी गैस्केट अच्छी तरीके से डाल देंगे। एक जो इसके अंदर फॉल्ट मुझे नज़र आया ना, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता चलूँ कि ये आप लोग देख सकते हैं, ये बोगली डावल जो भी इसको कहले हैं आप लोग, तो किसी ने भाई ने पहले हेड बिठाया होगा। हेड बिठाने के अंदर बोगली के अंदर हेड सही तरीके से नहीं बैठा, जिसकी वजह से ये आप लोग देख सकते हैं आधी बोगली इसके फेस के ऊपर आ गई है और आधी बोगली इसके अंदर टुकी हुई है। तो इससे होगा ये कि जब ये हेड हमारा पूरा नीचे टिकेगा ही नहीं, तो इसका प्रेशर कहाँ से रुकेगा। चलिए करते हैं इंशाल्लाह इसके काम को। जिस तरीके से ये वाली डावल है ना, इसी तरीके से होनी चाहिए। अब इसकी कंडीशन आप लोग देखेंगे, देखें पूरी फेस के ऊपर टिकी हुई है। अब हेड का बिल्कुल सरफेस सही नहीं होगा तो गैस्केट प्रेशर तो आएगा रेडिएटर के अंदर। तो दोस्तों हम इसके ऑयल को भी निकाल रहे हैं, और मैक्सिमम अगर एसी कंडीशन हो ऑयल पानी मिक्स वाली, तो मैक्सिमम 5 से 6 घंटे पहले आप लोगों को इसका ऑयल को निकाल देना है और खुला करके छोड़ देना, ताकि जितना भी कीचड़ अंदर बना हुआ है सारा बाहर निकल जाए। यहाँ से दोनों में आप डिफरेंस खुद देख सकते हैं। ये देखें इसके अंदर कितना फ़र्क आ गया। ये बिल्कुल सही है, इसकी देखें हालत क्या हो गई। अरे बैठो मैं कुर्सी ले लूँगा। तो दोस्तों अभी इसकी कंडीशन जो है, और ये है कि अभी हम इसको मशीन के ऊपर लेकर जाएंगे, फेसर के ऊपर इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से पूरे को फेस करा लेंगे, ठीक है। और जो बोगली वाली जो जगह ख़राब थी, ये बोगली जो इसकी ख़राब हुई है, ये जगह है इसकी, ठीक है। ये फेसिंग के अंदर इंशाल्लाह ये कवर हो जाएगी। ये आप लोग देख सकते हैं, करीब आओ, ये आप लोग देख सकते हैं कि इसकी कंडीशन कुछ सही नहीं है नल की। तो बेहतर है कि अगर ये फ्लेंच पूरा मिल जाए तो हम फ्लेंच को चेंज करेंगे, और कोशिश करने के बाद भी अगर फ्लेंच नहीं मिला तो इसकी ये नल की है, इसको रिपेयर करा देंगे, ठीक है। ये डब्बू एक लॉक और ये इंटेक। तो दोस्तों ये हमारा सारा सामान लेथ वाले के पास से भी और मार्केट से कुछ सामान हम लोग परचेस करके लेकर आए हैं। मैं आप लोगों को ये चीज़ें दिखाना चाहता हूँ कि हम लोग हेड गैस्केट डालते हैं तो किस किस चीज़ें हम लोगों ने डाली हैं इसके अंदर। तो ये चीज़ आप लोग देख सकते हैं कि हेड को हमने बिल्कुल वॉश भी कर लिया और ये पूरा सरफेस के ऊपर फेस होके आया है मशीन के ऊपर, ठीक है। ये जगह तो हमने बिल्कुल इसकी ओके कर ली और हेड को भी प्रॉपर तरीके से धो लिया है। यहाँ से भी मैं आप लोगों को दिखा दूँ, इसको पहले हमने केरोसिन से धोया है, उसके बाद हमने इसको प्रेशर लगवाया, फिर उसके बाद दोबारा केरोसिन से धो के उसके बाद इसका हवा का प्रेशर हम लोगों ने इसके अंदर लगाया है। अच्छी तरीके से इसको साफ़ कर लिया है। अच्छा, ये जो फ्लेंच आप लोगों को दिखाया था कि इसकी कंडीशन आप लोग देख सकते हैं, ये देखें यहाँ से बिल्कुल गला हुआ था और अब हमने इसकी जगह ये फ्लेंच हमने इसका मंगा लिया है। ये चीज़ भी मैं आप लोगों को बताता चलूँ, ये जो है फ्लेंच अगर लियाना का नहीं मिलता तो ये नई स्विफ्ट का फ्लेंच है, बिल्कुल प्रॉपर आ रहा है, एज इट इज़ लगेगा, ठीक है। कोई इसके अंदर चेंजिंग नहीं है।
अच्छा, मैं आप लोगों को और चीज़ दिखाऊं। ये गैस्केट हम लोगों ने इसकी मंगा ली है लियाना की। ये गैस्केट हम लोग इसके अंदर डालेंगे और ये गैस्केट माशाल्लाह हम लोग पहले भी डालते आए हैं। बेहतरीन गैस्केट है, अच्छी चलती है। क्रैंक की सील मंगा ली है। इसके जितने भी ओरिंग आते हैं ये पूरी किट आती है लियाना की, तो ये किट हम लोगों ने इसकी मंगा ली है। ये इनटेक की पैकिंग अगर ज़रूरत पड़ेगी तो उसको लगाएंगे, वरना छोड़ देंगे। अच्छा, इसकी ये एक चेन की जो एक पट्टी होती है टेफलॉन की बनी हुई, ये टूट गई थी, टूटी हुई निकली है। ये हमसे नहीं टूटी, पहले ही टूटी हुई निकली है। तो ये हम लोगों ने इसकी ये एक पट्टी भी मंगा ली है, ठीक है। ये आप लोग देख सकते हैं, ये टूटी हुई थी, ये हमने मंगा ली है। ये अभी हम इसको लगा देंगे। और दूसरी चीज़ ये है कि इसकी कॉइल वायरे को मसला था थोड़ा बहुत, तो हमने इसकी दो ये आ गई हैं, एक तो ये दो हम लोग कॉइल के अंदर फिट करेंगे, एक और ये दो। इंशाल्लाह गाड़ी मज़ेदार हो जाएगी, अच्छी चलेगी। अब हम आपको हेड फिट करने की वीडियो दिखाएंगे, बल्कि मैं आप लोगों को एक बार भी आप लोग देख सकते हैं कि टाइमिंग कवर हम लोगों ने इसका अच्छी तरीके से धो लिया है। और यहाँ तक कि ये जो इसके ऑयल वाले सुराख हैं इनको भी अच्छी तरीके से धो के ऑयल पम्प को केरोसिन डाल के इसको अच्छी तरीके से चलाया है ताकि ये वॉश हो जाए। और आगे से भी मैं आप लोगों को इसकी कंडीशन दिखा देता हूँ। ये इसकी आगे की कंडीशन है, ठीक है। इसको भी हमने प्रॉपर तरीके से धो लिया है। तो ये इसकी जो सील है क्रैंक की मैंने आप लोगों को अभी दिखाई है, ये इसको हम चेंज कर देंगे। अभी हम ये देखेंगे कि ये पुरानी इसकी गैस्केट है और ये नई गैस्केट है। एक बार इसको लाजमी मैच करके चेक करना है। और किसी भी गाड़ी गैस्केट डालें ज़्यादा बेहतर है, आप लोग लाजमी इसको मिला के चेक कर लें। इसका ये जगह प्रॉपर आनी चाहिए, ये सारे सुराख प्रॉपर होना चाहिए। अच्छा, ये आप लोग देखो, ये देखो गैस्केट हमने पूरी टाइट कर दी है, ठीक है। मगर आप लोग ये देख सकते हैं ज़रा इसी ये बाहर आ रही है गैस्केट, ठीक है। अभी हम इसको बिल्कुल साफ़ करेंगे, ठीक है। और यहाँ से भी आप लोग देख सकते हैं, ये देखें यहाँ से भी ये बाहर आ रही है। इसको भी हम बिल्कुल साफ़ करेंगे। बिल्कुल फेस बिल्कुल सीधा होना चाहिए ताकि यहाँ से ऑयल की लीकेज बिल्कुल भी ना हो। दोस्तों, ये दोनों केम शाफ्ट प्रॉपर फिटिंग हो चुकी है इसकी। सारे पीसेस को अच्छी तरीके से टाइट कर दिया। टाइट करने के बाद और चेन लगाने से पहले ये चीज़ हम लोगों को लाजमी चेक करनी है कि ये हमारी ये जो केम शाफ्ट हैं ये फ्री हैं या नहीं है। ये देख सकते हैं आप लोग, ये फ्री है। इसको भी हम इसी तरीके से चेक करेंगे। ये भी माशाल्लाह से हमारी बिल्कुल फ्री है। दोस्तों, आप लोग ये देख सकते हैं, ये निशान के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था। ये डॉट के साथ बिल्कुल ये येलो वाला कलर मिल जाएगा। ये हमारा ओके है। अब हम ऊपर जाके चेक करते हैं। और ये दोस्तों, मैंने आप लोगों को सेकंड नंबर पे बताया था एग्जॉस्ट वाली केम है। इसका ये ब्लैक निशान ये एरो के साथ मिलेगा। ये बिल्कुल ओके है। अब इनटेक वाली भी मैं आप लोगों को दिखा दूँ। इनटेक वाली मैंने आपको बताई थी। अच्छा, ये जो डॉट है, डॉट के साथ मैंने आपको बताया था ये चेन का ब्लैक निशान आएगा। ये हमारी प्रॉपर हो गई है माशाल्लाह से। टाइमिंग हमारी बन चुकी है। अब हम इसको फिट करने जा रहे हैं।
तो दोस्तों ये गाड़ी हमारी बिल्कुल मुकम्मल हो चुकी है। हर चीज़ हमने इसकी तसल्ली से हर चीज़ चेक करके वायरिंग वगैरह, इसके जो हॉसेस वगैरह हैं, पाइप्स वगैरह हैं, हर चीज़ ओके करके लगा दी है। और थोड़ा बहुत हमने इसके अंदर वैसे भी सादा पानी डाल दिया था। अब हम पानी इसके अंदर और डालेंगे और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे और देखते हैं कि गाड़ी की हमारी क्या कंडीशन आ रही है। पानी का हमारा लेवल पूरा हो चुका है। गाड़ी स्टार्ट करो। आप लोग ये देख सकते हैं माशाल्लाह से पानी हमारा अभी उसी जगह पर रुका हुआ है। लेवल भी आप लोग ये देख सकते हैं। ठीक है, अब गाड़ी को मैं टेम्परेचर पे लेके आऊँगा। टेम्परेचर लाने के बाद फिर हम इसकी गाड़ी की जितनी भी हॉसेस की लीकेज वगैरह है यहाँ से या फिर आगे से जहाँ से भी जो हमने काम किया है सब जगह की लीकेज चेक करेंगे। फिर उसके बाद इसकी एक टेस्ट ड्राइव करेंगे। इंशाल्लाह गाड़ी हमारी ओके हो गई है। तो आप लोगों ने देखा कि हमने अपनी गाड़ी का काम किस तरीके से किया। हेड की जो 2 बोगलियाँ थी उसके अंदर भी काफ़ी इशू आया हुआ था, वो मैंने आप लोगों को दिखा दी। किसी ने हेड जब पहले बिठाया है उसकी बोगली ख़राब हो रही थी तो उसको एज इट इज़ बिठा दिया, जिसकी वजह से एयर प्रेशर इसका लीक हो रहा था और उसकी वजह से भी गैसकेट ख़राब हुई है। दूसरी बार हेड भी हमने इसका फेस करा दिया। टाइमिंग के अंदर जो मैंने आप लोगों को बोला टाइमिंग का मैं आप लोगों को बताऊंगा वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया। और यहीं तक की हमारी वीडियो थी। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो आप उसे लाइक कर दिएगा। चैनल को ऊपर नए हैं तो आप उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल के आइकन पर भी लाजमी क्लिक कर दिएगा ताकि तमाम आने वाली वीडियोज़ आप लोगों को बर वक्त हासिल हो सके। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।